Hello बच्चों, let's see the question and the question says that the second heart sound dub is associated with the closure of option A tricuspid valve, option B semilunar valve, option C bicuspid valve, option D tricuspid and bicuspid valve। तो आ जाओ बच्चों थोड़े से की कॉन्सेप्ट के ऊपर बात करते हैं, थोड़े से चीजों को अच्छे से समझते हैं तो क्वेश्चन सॉल्व करना हमारे लिए बहुत आसान हो जाएगा बच्चों। देखो बच्चों, जब वाल्व्स ओपन होंगे, जब वाल्व्स क्या होंगे ओपन होंगे, उस टाइम पे कोई साउंड क्रिएट नहीं होएगा, कोई भी साउंड क्रिएट नहीं होगा। लेकिन जब वाल्व्स क्या होंगे, वाल्व्स जब क्लोज कर रहे होंगे, जब वाल्व्स क्लोज कर रहे होंगे उस टाइम पे क्या प्रोड्यूस होगा, साउंड प्रोड्यूस होगा। अब ये जो साउंड है वो दो टाइम पे बनते हैं, एक जब एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व्स क्लोज करते हैं, जब एट्रियो वेंट्रिकुलर वेंट्रिकुलर वाल्व्स जब क्लोज करेंगे, वाल्व्स जब क्लोज करेंगे उस टाइम पे आपका क्या होता है, फर्स्ट हार्ट साउंड आता है। क्या आता है, फर्स्ट हार्ट साउंड आता है। और सेकंड कब आता है, जब आपके वेंट्रिकल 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 से पल्मोनरी आर्टरी, वेंट्रिकल से पल्मोनरी आर्टरी, पल्मोनरी आर्टरी, पल्मोनरी आर्टरी और वेंट्रिकल से एओर्टा के अंदर वाले जो वल्व्स हैं वो क्लोज करते हैं, अंदर वाले जो वल्व्स होते हैं वो क्लोज करते हैं। उस टाइम पे आपके सेकेंड हार्ट साउंड प्रोड्यूस होते हैं। उस टाइम पे आपके कौन से हार्ट साउंड आते हैं, सेकेंड हार्ट साउंड आते हैं। कौन से हार्ट साउंड आते हैं बच्चों, सेकेंड हार्ट साउंड। अब देखो बच्चों, ध्यान लगा के देखो, अच्छे से देखो, सब कुछ समझ में आएगा। आपका जो लेफ्ट एट्रियम है, लेफ्ट एट्रियम, लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल में आपके पास क्या होता है, लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल पे आपके पास क्या आता है बच्चों, बाइकस्पिड वाल्व आते हैं। आपके पास कौन से वाल्व आते हैं, बाइकस्पिड वाल्व। आपके पास कौन से वाल्व आएंगे, बाइकस्पिड वाल्व। तो बाइकस्पिड वाल्व क्या बना रहे होंगे, फर्स्ट हार्ट साउंड। क्या बना रहे होंगे, फर्स्ट हार्ट साउंड। आपके पास जो राइट एट्रियम आते हैं, आपके पास जो राइट एट्रियम होते हैं और आपके पास जो राइट वेंट्रिकल होता है, राइट वेंट्रिकल होता है, उस टाइम पे आपके पास कौन से वाल्व है, उस बीच में आपके पास ट्राइकस्पिड वाल्व है। कौन से वाल्व है उस बीच पे, ट्राइकस्पिड वाल्व। तो वो कौन से साउंड बना रहे होंगे, फर्स्ट हार्ट साउंड बना रहे होंगे। फर्स्ट हार्ट साउंड आपका क्या होता है बच्चों, लब। फर्स्ट हार्ट साउंड आपका क्या होता है, लब होता है। फर्स्ट हार्ट साउंड के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। फर्स्ट हार्ट साउंड लब है, वो लो पिच्ड होते हैं। क्या होते हैं, लो पिच्ड होते हैं। बहुत लॉन्गर टाइम तक चलता है। कैसा चलता है, बहुत लॉन्गर टाइम तक चलता है, बहुत लॉन्गर टाइम तक चलते हैं। लब जो हार्ट साउंड होता है वो बहुत लो पिच्ड होता है और बहुत लॉन्गर टाइम तक चलता है और बहुत ज्यादा लाउडर होता है। क्या होता है, बहुत ज्यादा लाउडर होते हैं। और बाइकस्पिड और ट्राइकस्पिड वाल्व के क्लोजर के लिए, वाल्व के क्लोजर के टाइम लव हार्ट साउंड आते हैं और वो कैसा होता है, फर्स्ट हार्ट साउंड होते हैं। फिर हमारे जो पल्मोनरी आर्टरी है और वेंट्रिकल, राइट वेंट्रिकल, आपके पास राइट वेंट्रिकल, राइट वेंट्रिकल, राइट वेंट्रिकल और पल्मोनरी आर्टरी, राइट वेंट्रिकल और पल्मोनरी आर्टरी के बीच में आपका कौन सा आपका वल्व आता है, आपके बीच में कौन सा वल्व आता है, आपके सेमीलुनर वाल्व। वेरी गुड बच्चों, कौन सा वल्व आ जाएगा, आपके सेमीलुनर वाल्व। और आपके जो लेफ्ट वेंट्रिकल है, आपके जो लेफ्ट वेंट्रिकल है और आपके एओर्टा के बीच में कौन सा वल्व आ जाएगा बच्चों, सेम सेमीलुनर वाल्व। और ये कौन से हार्ट साउंड बना रहे होंगे, सेकेंड हार्ट साउंड। और सेकेंड हार्ट साउंड क्या होता है बच्चों, डब। सेकेंड हार्ट साउंड आपका क्या होता है, डब होता है और वो बहुत ज्यादा क्या होता है, बहुत ज्यादा हाई पिच्ड होता है। ये जो हार्ट साउंड होता है क्या होता है, काफी हाई पिच्ड होते हैं। ये काफी हाई पिच होंगे, काफी हाई पिच होंगे और ज्यादा लाउडर नहीं होंगे, नॉट लाउडर, ज्यादा लाउडर नहीं होगा और बहुत ज्यादा टाइम तक भी नहीं चलेगा, नॉट नॉट लॉन्गर, नॉट लॉन्गर, ज्यादा टाइम तक नहीं चलेगा। तो डब आपका सेकेंड हार्ट साउंड है जो आपके सेमिलुनर वाल्व के क्लोजर के टाइम होता है। तो बच्चों क्वेश्चन वापस आओ, द सेकेंड हार्ट साउंड जो है बेसिकली डब इज एसोसिएटेड विद द क्लोजर ऑफ, पहला ऑप्शन ट्राइकस्पिड वाल्व, नहीं वो तो आपके फर्स्ट हार्ट साउंड के साथ रिलेटेड है। फिर आपका सेमिलुनर वाल्व, हाँ ऐसे टिक मार्क करो। फिर आपके बाइकस्पिड वाल्व, नहीं वो तो आपके फर्स्ट हार्ट साउंड के साथ रिलेटेड है। फिर आपके ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड वाल्व, नहीं वो आपके फर्स्ट हार्ट साउंड के साथ रिलेटेड है। तो यहाँ पे कौन सा आंसर हो गया बच्चों, बी। कौन सा आंसर हो गया बच्चों, बता दो जरा, बता दो कौन सा हो गया, ऑप्शन बी सेमिलुनर वाल्व। द सेकेंड हार्ट साउंड डब इज एसोसिएटेड विद द क्लोजर ऑफ कौन सा, सेमिलुनर वाल्व। तो बच्चों होप यू अंडरस्टैंड द क्वेश्चन वेरी वेल। बेस्ट ऑफ लक बच्चों।